हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। ये सभी मेरे फ्रेंड्स हैं एंड जब भी इनको भूख लगती है ये चिल्लाने लग जाते हैं। मीन्स इनकी आवाज़ें मुझे, जब भी मैं कहीं तो ऑफिस से जब मैं आता हूँ तो मुझे देखते ही ये मेरे बालकनी में आ जाते हैं। कबूतर हैं, कुछ चिड़ियाँ हैं, काफ़ी तरह के पंछियाँ यहाँ पर आते जाते रहते हैं। मेरे आते ही ये सारे मेरी बालकनी में आना और चिड़चिड़ाना, इनकी आवाज़ से मुझे बुलाना, और मैं जैसे इनके पास आता हूँ ये मुझे मेरे पास में ही आ जाते हैं। छुट्टी वाले दिन सारे दिन ये मेरे पास में रहते हैं, बेचारे भूखे रहते हैं तो मेरे पास आते हैं। ये मेरी एक आवाज़ में सब लोग चले जाते हैं। गुड इवनिंग फ्रेंड्स, जय माता दी। डोंट फाइट, नो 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 नो, डोंट फाइट, डोंट फाइट, डोंट फाइट, नो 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 नो।